क्या बात है राशि, ये खांसी? जी मम्मी जी, वो क्या है ना, आज सवेरे से तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। जाओ अपने कमरे में जाकर आराम करो और खांसी की दवाई जरूर ले लेना। रुको राशि, एक बात बताओ, अचानक तुम्हारा गला कैसे खराब हो गया? कोकिला, होता है कभी कभी ऐसा। तुम्हारी खांसी के लिए मैं काढ़ा बनाती हूँ, उसे पी लो। जी काकी जी। अरे जल्दी पियो पियो पियो। इसे खत्म करो, फिर 1 कप और पिलाऊंगी तुम्हें काढ़ा। ऐसे क्या देख रही हो? ये काढ़ा गले के लिए बहुत अच्छा है, गला बिल्कुल साफ हो जाएगा। चल पी। सवेरे से 3-4 कप पी चुकी हूँ और अभी भी 1 कप बाकी है। कहीं काकड़ी ने जहर तो नहीं मिला दिया ना?